First of all, I would like to ask you, you emphasized a lot on the difference between the time of import and exports in India. Sir, what do you want to speak about? No, I said three things. One is that we should focus on coastal economic zone. Secondly, these coastal economic zone, instead of special economic zone, we should have few coastal economic zones. We should try and incentivize employment there so that we have growth equity. And secondly, if you have that, then the import and export will be much quicker, much faster, and trading across border will be much easier. Regarding the economic perspective, the export performance has a bit gone down in terms of total numbers. Have you taken some extra steps in terms of this? We have had a record export this year, and I want to congratulate the Commerce Ministry on a record export this year, and we'll continue to grow, and next year we'll have even bigger export. Good afternoon, you are watching the Policy Times, India's only media on public policy activism and advocacy. And today, we are very fortunate that we have with us Mr. Ashish Mathur ji, who is the Managing Director of Tata Steel Special Economic Zone Limited. Sir, welcome to the Policy Times and thanks so much for giving us this bite, sir. No, thank you so much. I think aap log jo ye kar rahe hain, which is a very different kind of initiative, which is taking the policy to the common people, I think this is what is needed. So congratulations to you. Thanks so much, sir. Sir, first question comes because you belong to a steel industry. There has been news ki steel industry ki performance utni achhi nahi ho rahi hai aur bahut sara abhi Arcelor Mittal ne kuch Indian steel company ko acquire karne ki koshish kiya. Dekh, ओवरऑल हम लोग चाइना जिस तरह से पूरी वर्ल्ड को स्टील एक्सपोर्ट कर रहे हैं हम खुद जो हमारी रिक्वायरमेंट है वो भी फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं व्हाट आपका क्या व्यू है ओवरऑल नहीं देखिए ऐसा मैं ये नहीं मानता हूँ ये थोड़ा परसेप्शन ज़्यादा है कि स्टील इंडस्ट्री अच्छा नहीं कर रही ऐसा नहीं है ओके अगर आप देखेंगे तो मेजर हाउसेस जो स्टील प्रोडक्शन है चाहे टाटा स्टील तो ऑफ कोर्स इज़ द लीडर राइट लेकिन उसके अलावा चाहे जिंदल स्टील है या कोई भी जो मेजर हाउसेस हैं स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया जैसे हैं All of them have grown. ऐसा नहीं है कि नहीं grow करे हैं हाँ कुछ जैसा होता है ये business वो होता है कि कुछ industry जो पहले लगी थी वो कुछ stress में आ गई लेकिन अगर आप देखेंगे तो foreign उसके बाद जो दूसरे जो groups हैं उन्होंने उनको take over करना शुरू कर दिया है उसको आगे बढ़ाना शुरू कर दिया Tata Steel has taken over Bhushan Steel for example and is now running very very successfully similarly Arcelor Mittal of course early days for that but the way it go they're kind of taking over SR Steel and other. Right. So, steel ka jahan tak demand ka jahan tak sawal hai, India ek growing country hai, hamare infrastructure का जो काम है वो अभी शुरुआती स्टेज पर ही मैं कहूँगा अभी है तो स्टील डिमांड तो बढ़ेगी लगातार बढ़ती जाएगी और कोशिश यही है कि सब जितने भी हमारी स्टील इंडस्ट्री है वो उस डिमांड को मीट आउट कर पाए उस पर बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं रॉ मटेरियल के अपने चैलेंजेस हैं माइनिंग के अपने चैलेंजेस हैं क्योंकि स्टील उसके बाद उसका प्रोडक्शन है और ये सबसे बड़ी बात है कि सेटिंग अप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्पेशल इन द स्टील मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इट्स अ वेरी लार्ज कैपेक्स तो उसका किस तरह की पॉलिसी फ्रेमवर्क उसके साथ होना चाहिए सपोर्टिव फ्रेमवर्क किस तरह से होना चाहिए तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं लेकिन एक पॉजिटिव आउटलुक यही है कि स्टील इंडस्ट्री इज गेयरिंग अप टू मीट द डिमांड ओके डोमेस्टिक पॉलिसी जो इंटरवेंशन एंड इंसेंटिवाइजेशन है वो कितना स्टील इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रही है क्या वो सपोर्ट कर रही है अगर कर रही है तो इतने सारे बड़े बड़े कंपनी एस आर ग्रुप्स फिर भूषण स्टील के बाद आपने किया वो फिर बैंक्रप्सी की तरफ से क्यों जा रहे हैं मतलब इस तरह से दो अलग अलग चीज़ें ऐसा नहीं है कि पॉलिसी लोकल पॉलिसी आई थिंक दे आर सपोर्टिव गवर्नमेंट इज़ वेरी वेरी सपोर्टिव बीन सपोर्टिव थ्रू आउट एंड अब आप इंटरनल मैनेजमेंट का अपना अपना तरीका होता है ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी इंडस्ट्री की परफॉर्मेंस ख़राब हो वो सिर्फ इसलिए कि डोमेस्टिक पॉलिसी आप ये भी तो देखिएगा पॉलिसीज जैसी भी हैं वो सभी हाउसेस के लिए एक सी हैं तो अगर बाकी सब हाउस अच्छा कर रहे हैं और कोई पर्टिकुलर हाउस अच्छा नहीं कर पा रहा है तो पॉलिसी से रिलेटेड तो कह रहे हैं कि आप इंटरनल मैनेजमेंट का इशू होगा तो अच्छा दूसरी पॉइंट में ये आना चाह रहा हूँ एक्सपोर्ट प्रोस्पेक्ट स्टील इंडस्ट्री में तो है तो मैं अब इसमें ये आपका जानना चाह रहा हूँ यू आर हेडिंग इन दी SEZ पोर्शन इंडिया का SEZ का प्रोस्पेक्ट और पोटेंशियल
कहाँ किस स्टेज में है, और ग्लोबली अगर चाइना के साथ हम कंपेयर करें, आवर एक्सपोर्ट एसईजेड जोन हैज़ नॉट बीन दैट प्रोडक्टिव, तो हम कैसे वहाँ तक जा सकते हैं? What are the major policy initiatives which we should take to boost our SEZ to reach to the export potential that we have? देखिए, exports for a country like India to survive, exports are essential. बिल्कुल. And special economic zones have not been able to function the way we had wanted it. और उसके पीछे बहुत सारे reasons हैं. मैं फिस्कल बेनिफिट्स की बात नहीं करता हूं, क्योंकि मेजर जो मेरे हिसाब से जो रहा है वो ये कि हम लोगों ने शायद एक बिना सोचे हुए बहुत सारे अप्रूवल्स दे डाले और उस तरह की इकोनॉमिक जोन्स को अप्रूवल दे दिए जो मिडिल ऑफ नोवेयर है. आप ना उनका कहीं से लिंकेज क्लियर है, ना वो रॉ मटेरियल के पास हैं, ना वो मार्केट के पास हैं, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन इन दोज एरियाज is so high that the whole viability of having that kind of a zone is a huge question mark, and majority of them are essentially in the hinterland and those areas. Right. China ko agar aap jaate hain to China ne sirf 6 economic zones pe concentrate kiya, 6 economic zones jo coastal areas mein usne banayi, so that the whole purpose of export and import becomes easier, relatively easier, aur ek world class infrastructure create kiya ahead of the demand. बिल्कुल. हम लोगों ने उसको थोड़ा नहीं, शायद हम लोग उस तरह से समझ पाए और हम लोगों ने इस तरह के अप्रूवल्स दे दिए जहाँ पर उनका कोई लॉजिक नहीं था. और इसे लेकिन अगर आप देखेंगे तो मैं अगर पूरी स्पेशल इकोनॉमिक जोन के सारे मूवमेंट को दो हिस्सों में बांटूं, एक तरफ आईटी एंड आईटीईएस और एक तरफ आपकी मैन्युफैक्चरिंग जोन. बिल्कुल. आईटी एंड आईटीएस डन रीजनेबली वेल, राइट, क्योंकि वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर अलग तरह का चाहिए. बिल्कुल. और कोई फिजिकल मूवमेंट सिवाय लोगों के, आईटी का रॉ मटेरियल जैसे लोग हैं उनका एक मूवमेंट चाहिए, तो वो हुआ. लेकिन मैन्युफैक्चरिंग इज अ डिफरेंट बॉल गेम. मैन्युफैक्चरिंग के अंदर तो रॉ मटेरियल आता है, इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू अ फिजिकल गुड एंड द फिजिकल गुड हैज टू मूव आउट, एंड दैट रिक्वायर्स अ ह्यूज लॉजिस्टिक्स अरेंजमेंट, इंफ्रास्ट्रक्चर. ग्लोबल सप्लाई चेन से कनेक्टेड. सप्लाई चेन अपनी जगह है, लेकिन जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, पहले आपकी रोड्स, आपकी रेलवे साइडिंग्स, आपकी पोर्ट विसिनिटी, आपका जो कनेक्टिविटी है विद द रेस्ट ऑफ द नेशन, कनेक्टिविटी अब्रॉड, बहुत सारी ये फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो एक क्रिटिकल रिक्वायरमेंट है फॉर अ मैन्युफैक्चरिंग जोन टू फंक्शन. लोग आ सकें आसानी से, वॉक टू वर्क का कॉन्सेप्ट वहाँ पे शुरू हो सके, उसमें कहीं ना कहीं हम लोग पीछे रह गए. और जिस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए मैन्युफैक्चरिंग को टेक ऑफ करने के लिए, उस तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर हम नहीं बना पाए हैं और अभी भी हम लोग स्ट्रगल कर रहे हैं. इसीलिए द हाउस ऑफ टाटा, जो हमारा टाटा स्टील ने जो उड़ीसा के अंदर जो हमारा ये इनिशिएटिव अब लिया है हम लोगों ने, कि हम एक इंडस्ट्रियल सिटी क्रिएट करें. टाटाज हैव ऑलरेडी ऑलवेज बीन इन द प्रोसेस ऑफ बिल्डिंग द नेशन एंड अहेड ऑफ टाइम्स. तो उसी तरह से हम लोगों ने इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि टाटा स्टील और उड़ीसा का तो जो जुड़ाव है वो 100 साल से ज़्यादा का है, और उड़ीसा एक ऐसी स्टेट है आज की डेट में जहाँ पर ना केवल इन्वेस्टमेंट आ रहा है, हर तरह का इकोसिस्टम वहाँ पे एग्जिस्ट करता है. आपके मदर प्लांट्स वहाँ पे सारे हैं. केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री की तरह से देखते हैं तो आपका पैरादीप, हल्दिया, ये सारा का उसी कोस्टल लाइन पर आ जाता है. तो ये रॉ मटेरियल फ्रॉम पेट्रोकेमिकल एंड केमिकल इंडस्ट्री पॉइंट ऑफ व्यू. एक ऐसी स्टेट जिसमें 4 फंक्शनल पोर्ट्स अवेलेबल हैं. देन यू हैव रिचेस्ट मिनरल वाइज द रिचेस्ट स्टेट इन द कंट्री. तो आपकी सारी जो आपकी हॉट मेटल है, स्टील वहाँ पर मैन्युफैक्चर होती है, एल्यूमिनियम वहाँ पर आपका मैन्युफैक्चर होता है, फिर उनके अलॉयज वहाँ पर मैन्युफैक्चर होते हैं. तो अगर वहाँ पर डाउन स्ट्रीम इंडस्ट्री को लेकर आया जा सके तो जो ईस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया है वहाँ की इकोनॉमिक एक्टिविटी सिग्निफिकेंटली इंप्रूव होती चली जाएगी. तो हमारा ये एफर्ट है कि हम गोपालपुर इंडस्ट्रियल पार्क के जरिए, जिसमें पार्टली इज ए स्पेशल इकोनॉमिक जोन एंड पार्ट इट इज़ डोमेस्टिक टैरिफ एरिया, एक इस तरह का प्लेटफॉर्म वहाँ पे बनाएं कि जहाँ पर कोई सी भी इंडस्ट्री आ सके और वो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से, लो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से, लिंकेजेस पॉइंट ऑफ व्यू से, जिसके बारे में थोड़ी ऑल ऑफ दैट व्हाट इज व्हाट दैट इज व्हाट टाटा स्टील इज डूइंग इन गोपालपुर टुडे. दैट्स ब्रिलियंट टू नो दैट. नाउ सर, आपने जैसे कहा कि सर्विसेज सेक्टर में तो एसईजेड काफ़ी सक्सेसफुल रहा, मैन्युफैक्चरिंग में नहीं हो पा रहा है. इसका रीज़न बीइंग लॉजिस्टिक्स, ट्रांसपोर्ट, ये बहुत बड़ा इशू है. लेकिन अगर इंडिया मैन्युफैक्चरिंग और एग्रीकल्चर को ध्यान नहीं दिया तो समवेयर विल बी इन ट्रबल द इकोनॉमिकली.
तो मैन्युफैक्चरिंग को अब बूस्ट करने के लिए एसईजेड में और क्या एक्स्ट्रा करना चाहिए? और लास्ट क्वेश्चन में टाटा में आऊंगा, क्योंकि एंड हाउ डू यू सी आवर ब्यूरोक्रेसी एंड पॉलिटिकल फ्रेटर्निटी सेंसिटाइज्ड इनफ एंड आर अवेयर ऑफ दिस इंपॉर्टेंट एंड कोर इश्यूज? देखिए, वेयर आर वी लैकिंग बेसिकली? या तो यू विल हियर मी ऑफ कोर्स, दैट्स व्हाट आई एम गोइंग टू कवर एनीवेज. तो वी टॉक्ड अबाउट द लिंक इंफ्रास्ट्रक्चर. The policy framework over the period somehow lost track. और उसमें हुआ क्या कि जो फिस्कल इंसेंटिव्स भी हैं, हमने मैट इंट्रोड्यूस कर दिया, हम लोगों ने डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स इंट्रोड्यूस कर दिया, इस तरह की बहुत सी चीज़ें हम करते चले गए. और एक बहुत इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट हमारे यहाँ जो आ गया कि हम लोगों ने जो ये स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स थी उनको एक आइलैंड फोकस्ड ऑन एक्सपोर्ट करके डीम्ड फॉरेन टेरिटरी का उनके ऊपर एक टैग लगा दिया. उससे हुआ क्या कि उससे ये हुआ कि अब जो उसके अंदर यूनिट है वो इंडियन डोमेस्टिक मार्केट को सप्लाई नहीं कर सकते. और इस वक्त बाहर से कोई अगर आना चाहता है इंडिया में तो एक मैन्युफैक्चरिंग हब तो बनाना चाहेगा, लेकिन वो इंडियन मार्केट को भी एड्रेस करना चाहता है. तो फ्लेक्सिबिलिटी फॉर अ मैन्युफैक्चरिंग यूनिट टू ऑपरेट बेस्ड ऑन मार्केट जस्ट कुड नॉट हैपन. और कोई भी बिजनेस जो है वो अपनी मार्केट को देख के चलता है. सेक्टर स्पेसिफिक ऐसी जोन्स के अंदर हम लोगों ने अगर एक प्रोडक्ट ए के लिए अप्रूवल ले लिया और उस प्रोडक्ट ए का मार्केट धीरे धीरे ख़त्म होता चला गया, तो उसको प्रोडक्ट बी में लाने में उसका जो मैन्युफैक्चरर है उसका तो पैसा लग चुका है वहाँ पे, उसको प्रोडक्ट ए से प्रोडक्ट बी तक पहुँचने में बरसों लग जा रहे थे. तो लॉट ऑफ दीज काइंड ऑफ कॉम्प्लिकेशंस विच आर रियलिटी ऑन ग्राउंड विच डू नॉट रियली सपोर्ट द मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी द वे वी वुड लाइक टू, ऑल ऑफ दैट हैज़ टू बी एड्रेस्ड एज वी गो फॉरवर्ड. Who will address now problem? No, that is the, no. So that is the good part is that the government, essentially Ministry of Commerce and other support department, ministry, the finance ministry, they're all now realize that this has got to be corrected. There is a clear direction as to how we should move, and I hope that good sense will eventually prevail, and we will see these kind of changes. Because we have today, on one side, we say that there isn't enough land mass today available to give to industry. On the other side, you've got acres and acres of land which is locked in these industrial park but not taking off because of the policy framework. So we need to kind of get them together and make it happen. अब मैं थोड़ा टाटा कल्चर के बारे में आना चाह रहा हूँ. टाटा एक ऐसा कंपनी है पूरे देश में, आई थिंक इट्स अ यूनिक कंपनी इन द वर्ल्ड. अब सिर्फ हम भारत की बात करें तो बहुत छोटी बात हो जाएगी. एक ऐसी कंपनी जो सेंचुरीज में लास्ट किया और आई थिंक और सेंचुरीज में लास्ट करेगी, ये इसकी ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर क्या, वो इंटरनल फोर्सेस हैं जो टाटा को सर्वाइव कर रही है और थ्राइव भी कर रही है और आगे भी बढ़ा रही है, ऐसा क्या कल्चरल यूनिकनेस है टाटा के अंदर? देखिए, पहला आई थिंक बहुत मुश्किल सवाल है, क्योंकि टाटा आज जो हम हाउस ऑफ टाटा की बात करते हैं, ये एक ज़िंदगी का हिस्सा है, ये एक सोच है, हमारी वैल्यू सिस्टम है, इंटेग्रिटी, एथिकैलिटी, सबसे बड़ा इनोवेशन. वी कीप री इन्वेंटिंग आवर सेल्फ फ्रॉम टाइम टू टाइम टू सी हाउ आर वी रेलेवेंट टू द सोसाइटी एट लार्ज. एक फंडामेंटल जो स्पिरिट है टाटा की वो ये है, और जो हमारे फाउंडर जमशेद जी टाटा का जो स्टेटमेंट है वो सब लोगों के लिए आज भी उतना ही वैलिड है जितना तब था, कि द कम्युनिटी इज़ नॉट मेयरली अ स्टेक होल्डर इन योर एंटरप्राइज. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, इट इज़ द वेरी पर्पज ऑफ डूइंग द बिजनेस. तो जब आप एक चीज़ को इस तरह से देखते हैं, यू आर नॉट लुकिंग एट कम्युनिटी प्योरली एज अ मार्केट, यू आर लुकिंग एट द कम्युनिटी एज अ मेजर स्टेक होल्डर इन द एंटायर एंटरप्राइज, नॉट ओनली स्टेक होल्डर, एज द पर्पज ऑफ डूइंग बिजनेस फॉर, एक आपका नज़रिया बदलता चला जाता है. एंड दैट इज़ वाई द वे वी लुक एट इट, एवरी कंपनी इज रन प्रोफेशनली, एवरी कंपनी इज लुकड एट वेरी डिफरेंटली. And I think, and as I said, the fundamental values, non-compromising value in terms of ethicality, in terms of integrity, and the focus on innovation, consistently reinventing ourselves from time to time,
All of these things put together is what the spirit of Tata's is. Okay, great. So, हमारे साथ थे आशीष माथुर सर, who is the managing director of Tata Steel SEZ. Thank you. Keep watching the Policy Times.